फ्रेंड्स, मैं महुआ। वेलकम टू इंडियन किचन। आज मैं आपको क्रिस्पी क्रंची चिप्स बना के दिखाऊंगी। देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ आलू, कुमड़ा और परवल के छिलके निकाल के अच्छी तरह से धो लिए हैं। और हाँ, यहाँ अगर कोई भी छिलका कम या ज्यादा रहे तो भी चलेगा। दोस्तों, इसे बनाने में हमें चाहिए नमक, पोस्तो, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, चीनी, मस्टर्ड ऑयल, राइस फ्लावर, मैदा, पानी। अब इस छिलके में हमें ये सारे इंग्रेडिएंट्स को डाल देना है। मैंने यहाँ पे 1 टेबलस्पून नमक दिया है, पप्पी सीड यानी पोस्तो, हल्दी गुंडा, मिर्ची गुंडा, चीनी 2 टीस्पून, राइस फ्लावर थोड़ा ज्यादा देना है तो यहाँ पे मैंने 2 टेबलस्पून दे रही हूँ। मैदा 2 टेबलस्पून। अभी इसे अच्छी तरह से ऐसे मिक्स कर लेना है। थोड़ा पानी चाहिए हमें। दोस्तों, अगर आपको लगे कि थोड़ा मैदा और भी देना चाहिए तो आप इस तरह से डाल सकते हैं। अब इसे 15 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। मस्टर्ड ऑयल, तेल मेरा गरम हो गया है। अब इसे मैं धीरे धीरे, गैस को सीम कर दीजिए पहले, और धीरे धीरे इस तरह से इसमें दे दीजिएगा। अब इसे 1 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। 1 मिनट बाद ऐसे करके पलट दीजिए। इस तरह से हिलाते रहिएगा। दोस्तों, इस टाइम तो गैस को सीम ही रहने दीजिएगा। देखिए, डीप ब्राउन कलर मेरा आ गया है तो मैं अब इसे निकाल लूंगी। ये बन गया क्रिस्पी क्रंची चिप्स। आप आवाज भी सुन लीजिए। इसे आप जरूर ट्राई कीजिए, बहुत ही स्वादिष्ट है।
दोस्तों, ये रेसिपी अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब मी। जय हिंद।